हैं? पत्ती रह गई, लोहा रह गया सिर्फ, इसको काट रहा है। हाँ, इसको काट रहा है। अच्छा, पता नहीं, जब से एक तो दिए थे हम। हाँ, तब से हो गया। लोहा घिसता है जब, हाँ हाँ वही महक आती है। हाँ, अच्छा वही महक आती है। अच्छा वही चीज। हाँ, ये चीज। हाँ, मार किसी को आती। देखें, देखिए पत्ते किस गए। वो आगे से लग रहा है कि आती। आगे तो गाड़ी में हीट भी कर रही, मोबाइल पे चेक करना है, चेक कर गाड़ी ले। कितना चलाए हैं, कैसे चलाए हैं, क्या किए हैं, इसलिए। हाँ, और क्या चेक। तो थोड़ा बंद हो जाती है, इसको जो है वो कर देना। चाबी का हो तो इसको ऐसे पकड़ लीजिए। वो नहीं है। अच्छा, ये तो है तो। ये वाहन है, कसाव बढ़िया नहीं होगा तो दिक्कत है। पकड़ लें। अंदर भी बोल्ट लगा है। खुल गया, खुल गया, खुल गया। घिस गई पत्ती। हाँ, इसने इसको ये काट लड़ दिया, रहा था। इसको काट दिया है। हाँ कर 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 की आवाज़। हाँ,
ये प्रिंट लो। ये अपने आप वो कैसे गया? कट ब्रेक जाता है। ब्रेक तो नहीं तेज मार दिया किसी ने? नहीं, आगे जो जो कुछ किए हों हाँ। ब्रेक तो आदमी दबाएगा। डिस्पेड होते हैं, मोटे होते हैं। अब आगे हाँ। दिखाएं कितने मोटे होते हैं। इधर से देखो, ये देखो, ये लेदर है मोटा। हाँ। और ये देखो, इसमें कुछ है? हाँ। खत्म है, ऐसे ही हो गया। अच्छा, ये लोहे पे आ गए इसलिए रगड़ दिए। और अगर ये कट जाती तो बहुत महंगी है। जैसे पीछे कट गया है वो, हालांकि अभी चलेगा, ज़्यादा कट जाएगा तो महंगा हो जाएगा फिर। क्योंकि यही करीब करीब 1400-1500 रुपये का है। कट गया है, हालांकि चलेगा अभी, कोई दिक्कत नहीं। फिर ये लाना पड़ेगा, बना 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 है ना आपके पास? लाना पड़ेगा। रखा करो तो बना देता। 50 गाड़ी है, कहाँ पे क्या क्या रखे। अपाचे का आइटम नहीं रखी हुई है। हाँ, बैठे हैं।